हेलो, वेलकम बैक एक्स फाइटर बर्ड्स में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज ये जो वीडियो है ये है हमारे हरीश भाई की, जो कि नोएडा में रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उनके आज कुछ कबूतरों का शौक़ करते हैं। तो जल्दी से बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं।